वेलकम दोस्तों, स्वागत है मेरी नई वीडियो में। अरे वाह, ये तो चिंकी की मिठाई है। ये कैसे गिर गई यार। चलो अच्छा ही हुआ, मैं खा लेती हूँ। अरे ये क्या, ये तो चॉकलेट है। मुझे लगा कोई चिप्स होगी। खैर कोई बात नहीं, चलिए जाकर वापस कर देती हूँ। चलो पहुंच गई, मैं यहाँ पर रख देती हूँ। ओह मेरी कमर यार। अरे चिंकी सुना, तेरी मिठाई तो कोई नहीं गिरी है। अबे नहीं यार, नहीं तो पहले चेक कर, जरूर तेरी कोई मिठाई गिरी है। अबे नहीं यार, मिठाई तो सारी दिख रही है। तुझे कैसे पता कि मेरी मिठाई गिरी है? अरे यार मुझे रास्ते में ये पैकेट मिला, मुझे लगा तेरा ही होगा। चल कोई बात नहीं। अबे अबे ये तो मेरे पैकेट का जैसा है। अरे सुना यार, ये तो मेरा ही है। ओह तब याद आया, ले पकड़। थैंक्स यार देने के लिए, नहीं तो दूसरा कोई होता तो ले के भाग जाता। ये ले मेरी तरफ से। अरे नहीं मुझे नहीं चाहिए। अरे खा लेना ही मेरी तरफ से। अरे यार चली गई।